इंतहाई डिलीशियस और इंतहाई मज़ेदार और क्रिस्पी। अस्सलाम वालेकुम माय डियर व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको अपनी अमान में रखे और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे। वेलकम बैक टू माय चैनल माय डियर व्यूवर्स। आज हम बहुत ही ज़बरदस्त स्नैक्स बनाने जा रहे हैं एक डिफरेंट तरीके से। बच्चों के लंच में ज़रूरत होती है नित नई चीज़ें बनाने के लिए, और टी टाइम के लिए कभी अचानक गेस्ट आ जाएँ तो 10 मिनट में रेडी होने वाला एक बहुत ही ज़बरदस्त और डिलीशियस स्नैक्स हैं। तो चलें शुरू करते हैं। इसके लिए मेरे पास 1 कप चिकन है, 1 पाव के करीब तकरीबन, और ये बोटी में है, बोनलेस है। छुरी से ही अच्छी तरह कूट के उसको इस तरह से कीमा बना लें। मशीन से बनवाने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही मोटा-मोटा आप छुरी से भी घर में ईज़िली बना सकते हैं, बशर्ते छुरी तेज़ हो। 3-4 टेबलस्पून मैंने कुकिंग ऑयल लिया, गर्म होने पे मैं इसमें डाल रही हूँ ये अपना कीमा, और इसको कीमे को मैश करें, साथ-साथ मैश करें, और 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट मैश कर के फ्राई करना और भूनना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमने छुरी से किया है ना, तो मैश कर के भूनेंगे तो वो दानेदार बन जाएगा। ठीक है? ये देखिए माशाल्लाह से अच्छे से इसको फ्राई कर लें 5-10 मिनट के लिए। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो काइंडली जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दें, आपकी बहुत मेहरबानी होगी। और 1 टेबलस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून मैं डाल रही हूँ रेड चिली, और हाफ़ ही टी-स्पून ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च। और कोई ज़्यादा मसाले नहीं है, सिंपल सी है बिल्कुल, लेकिन बहुत ही मज़े की। बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी, वो तो रोज़ आपसे डिमांड करेंगे, और अगर घर में अचानक मेहमान आ जाएँ तो वो भी बेस्ट है। इसमें मैं डालूँगी हाफ़ कटोरी शिमला मिर्च, बारीक काट के डाल लें आप, किसी भी शेप की, गोल, लंबी, जैसी आपका जी चाहे, या क्यूब की शक्ल में। और हाफ़ ही कटोरी गाजर यानी कि कैरट। अच्छा, इसमें हम कुछ भी पानी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि एक तो मैंने सब्जियों को बहुत बारीक काटा हुआ है, दूसरा फ्राई करने में और ये अपने ही पानी में अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। अब मैं इसमें ऐड करूँगी ज़बरदस्त फ्लेवर के लिए 1 एंड हाफ़ लेमन, टीस्पून नहीं, लेमन है उसमें, तकरीबन 2 टेबलस्पून लेमन का जूस होगा। फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त इससे हो जाएगा। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप सिरका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, सिर्फ 1 टेबलस्पून। सब्जियां आप अपनी मर्ज़ी से मज़ीद भी इसमें ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो या जो भी घर में अवेलेबल हो, कोई मुश्किल नहीं। 5 मिनट के लिए ढक्कन बंद कर देते हैं, वो अपने दम में अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। 1 टेबलस्पून मैंने लिया है मैदा, और 1 ही टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर, हाफ़ टी स्पून नमक हस्बे ज़ायक़ा, और 1 अंडा, और इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, और अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक पानी डाल के इस बैटर को अच्छे से बीट कर लें। ये बैटर की कंसिस्टेंसी चेक कर लें, थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करना है, एकदम से पानी नहीं डाल देना। ये हमारा कोटिंग के लिए बैटर तैयार हो गया, और ये 5 मिनट दम में हमारी सब्ज़ी और चिकन अच्छे से पक चुके हैं माशाल्लाह से। खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है। ठीक है जनाब, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगी और आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। चलें जी, ये हमारा मटेरियल तो रेडी हो गया, इसको साइड पे करते हैं। और अब इसमें मैं डालूँगी तकरीबन 2 ब्रेड क्रम्स। ये भी आप घर में ईज़िली इस जार के अंदर डाल के मिक्स करके बना सकते हैं। ये मैंने ज़्यादा सा बना के रखा है, ये भी थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करना है। इसको अच्छे से गूँदना है, ये बाइंडिंग के लिए है। मज़ीद थोड़ा-सा ऐड कर लें। कहने का मतलब है कि टोटल ये 2 ब्रेड क्रम्स मैंने डाला है, और अच्छे से मिक्स कर लें कि इसका जो मॉइस्चर है ना वो अच्छे से सोक कर लेगा, और बाइंडिंग के लिए बेस्ट है। थोड़ी-सी मेरे पास ना चीज़ पड़ी हुई थी, वो भी मैंने क्रश करके डाल ली है। मेरे पास थी ही थोड़ी-सी, अगर आपके पास चीज़ पड़ी हो तो चीज़ आप जितनी ज़्यादा डालेंगे इसका फ्लेवर अच्छा होगा। आप चाहें तो इसमें अच्छी भर की चीज़ डाल लें। चीज़ डालने के बाद अब हम इसके खूबसूरत छोटे-छोटे कलरफुल से ऐसे बॉल बनाएँगे, और बॉल बनाने के बाद वो जो हमने मैदे का और कॉर्नफ्लोर का बैटर बनाया था उसमें इसको डिप करेंगे, और उसमें डिप करने के बाद ये जो हमारे ब्रेड क्रम्स है, ब्रेड क्रम्स में इसको अच्छे से कोट कर लेंगे। ये हमारे बहुत ही क्रिस्पी होंगे, जितना अच्छा ब्रेड क्रम्स लगा होगा इतने ही ज़्यादा क्रिस्पी होंगे। इसी तरह हमने सारी बॉल्स बना के बैटर में डिप करनी है, और ब्रेड क्रम्स में अच्छी तरह से कोटिंग करके साइड पे कर लेनी है। बेशक आप इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं, वरना आप इसे फ़ौरन भी फ्राई कर सकते हैं। आप इनको फ्रीज़ भी कर सकते हैं इस स्टेज पे आके। ऑयल हमारा गर्म हो गया है, और उसमें मैं डाल रही हूँ अपने
बॉल्स पहला मैंने हाथ से डाला था, मेरा हाथ जल गया, तो फिर मैंने स्पून से डाला। तो आप एहतियात कीजिएगा, ऑयल गर्म होता है तो कोशिश करें कि स्पून से डालें। एक साइड से फ्राई हो जाए तो दूसरी साइड चेंज कर लें और खूबसूरत गोल्डन ब्राउन कलर में फ्राई कर लें। देखिए माशाल्लाह खूबसूरत और बहुत ही मज़ेदार किस्म के डिलीशियस, ये आप इसको चिकन चीज़ वेजिटेबल बॉल्स कह सकते हैं, जो जी चाहे आप इसको नाम दे सकते हैं। माशाल्लाह से हमारे बॉल्स फ्राई हो गए हैं खूबसूरत कलर में, इनको आउट करते हैं। ये देखें, उम्मीद करती हूँ आपको ये बहुत पसंद आएगी रेसिपी। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने मेहमानों को पेश कीजिएगा, अपने बच्चों के लिए बनाइएगा। आप इसको बना के फ्रीज़ भी कर सकते हैं, डिश आउट करें केचप के साथ या पुदीने की चटनी के साथ, आप इसको इंजॉय कर सकते हैं। अपने प्यारों से शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, फीडबैक लाजमी दीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये देखें, अब मैं इसको तोड़ के भी आपको दिखा देती हूँ। क्रिस्प चेक करें, कितनी ज़बरदस्त आवाज़ है। ये देखें, और मैंने चीज़ कम डाली थी, तो अगर आपके पास चीज़ ज़्यादा हो तो भर के चीज़ डालिएगा। टेस्ट करते हैं, माशाल्लाह बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही डिलीशियस। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह खैर।